हेलो फ्रेंड, ये देखिए मेरा मधुकामनी का प्लांट है और इसमें बहुत ही खूबसूरत गुच्छों में फूल खिल के आए हैं। इनके फूलों की महक बहुत ही सुंदर, बहुत अच्छी होती है। आप भी अपने घर में गार्डन में मधुकामनी का प्लांट लगा सकते हैं और इतने सुंदर खूबसूरत फूलों का आनंद उठा सकते हैं। ये पौधे हमारे यहाँ नर्सरी पे 50 रुपये का मिल जाता है। आपके यहाँ कितने का मिलता है कमेंट में ज़रूर बताएं।